हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। देखिए दोस्तों, मेरा भाई खाद डाल रहा है गड्ढा में। हम लोग मिर्ची रोप रहे हैं, अभी मिर्ची रोपने वाले हैं। इधर हम मिर्ची लगा चुके हैं, इधर 1 हफ्ता पहले। और इधर हम लोग टमाटर लगा चुके हैं। इधर टमाटर है पूरा ये। और मैं दिखाती हूँ आप लोग को। इधर टमाटर फलना शुरू हो गया है। इधर अभी छोटा छोटा है। इधर ये हमारा टमाटर फल रहा है। ये हमारा टमाटर फल रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा मिर्ची है। इसको अभी हम लगाने वाले हैं। लगाने जैसे हो गया है ये भी। ये मिर्ची का पौधा है, लगाने जैसा हो गया है। इसको हम अभी लगाएंगे। और इधर हमारा धनिया है।
ये देखिए दोस्तों, हम लगा चुके हैं मिर्ची लगा के खत्म हो चुका है। ये हमारा बारी है इधर। ये थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सी यू नेक्स्ट वीडियो।